मैं चावल हूँ। अगर आप मुझे भिगोकर फ्रिज में रखेंगे तो मैं जहरीला पदार्थ बन जाऊंगा जो आपको जहर दे सकता है। मुझे जल्दी से फ्रिज से बाहर निकालो। मैं लहसुन हूँ। फ्रिज की ठंडक मुझे एक विषैली चीज में बदल देती है जो जिगर पर हमला करती है। मुझे जल्दी से फ्रिज से बाहर निकालो और इसमें मत रखो। और मैं अदरक हूँ। फ्रिज की ठंडक मेरी तेलीय पदार्थों को ऐसे तत्वों में बदल देती है जो पेट पर हमला करते हैं और आपको तेज दर्द देते हैं। मुझे फ्रिज से बाहर निकालो। और मैं प्याज हूँ। फ्रिज की ठंडक मुझे जल्दी ऑक्सीकृत कर देती है और मुझ में ऐसे बैक्टीरिया पनप जाते हैं जो तीव्र विषाक्तता का कारण बनते हैं। मुझे फ्रिज से बाहर निकालो।